दोस्तों, कुलदीप सिंह के घरेलू उपचार चैनल पर आपका स्वागत है। जुकाम खांसी के इलाज के लिए चैनल को लाइक शेयर करें। काकड़ा सिंगी, छोटी इलायची के दाने और सफ़ेद मिर्च 10-10 ग्राम, रब्बे जूस 20 ग्राम, काली मिर्च व कुश्ता कलई 5-5 ग्राम, मुलेठी बंसलोचन और बादाम गिरी 30-30 ग्राम, सबको धूप में सुखा लें और खूब अच्छा कूट पीसकर बारीक कपड़े से छान कर अच्छी तरह मिलाकर 3 बार छलनी से छान लें ताकि सभी पदार्थ मिलकर एक जान हो जाएं। सुबह शाम 1-1 चम्मच चूर्ण शहद व चांदी के एक वर्क से मिलाकर चाट लें। यह प्रयोग कफ व अन्य विकारों का शमन करने के लिए अति उत्तम है। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें। आप सबका धन्यवाद।